अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है अनस अहमद और आप देख रहे हैं मेरा चैनल अनस टेक इन्फो। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आप लोगों के सामने हाजिर हूँ एक और नई वीडियो के साथ, जिसमें हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं इन मिनी स्पीकर्स की। तो इनके मैं साउंड टेस्ट वगैरह करके देखूंगा, इसके प्राइस वगैरह बताऊंगा और आप लोगों को रेकमेंड करूंगा कि आप लोगों ने ये लेने हैं या नहीं। तो आज की इस वीडियो को आखिर तक देखते रहिए, क्योंकि आज की वीडियो काफी ज्यादा जबरदस्त होने वाली है। दोस्तों, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि ये इसका बॉक्स है। बॉक्स के ऊपर जो है कुछ लिखा हुआ है, यहाँ पर तो कुछ नहीं मिलता। नीचे जो है एफएम रेडियो, यूएसबी, मेमोरी कार्ड स्लॉट और हेडफोन की हमें इसके अंदर ऑप्शन मिलता है। तो शायद यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। इसके अलावा प्रोडक्ट फीचर्स में यहाँ पर यही सब कुछ बताया हुआ और लिखा हुआ है, कैन बी रिप्लेस्ड विद 18,650 बैटरीज। तो यानी इसके अंदर बैटरी रिप्लेस कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर इसके अंदर जो बैटरी रिप्लेस करने के अलावा साथ साथ हमें ऑप्शंस जो मिलेंगे, इसके अंदर लाउड स्पीकर वगैरह, काफ़ी ज़्यादा अच्छी साउंड है उसकी, यही कुछ बताया हुआ है। सिंगल लूप, इन्फिनिटी लूप वगैरह का इसके अंदर ऑप्शन है कि वही गाने घुमाता रहेगा या प्लेलिस्ट वगैरह को। इसके अलावा पीछे वाली साइड पे इसके बटन्स के बारे में डिटेल बताई हुई है कि इसके किस बटन से क्या होता है। यहाँ पर बताया है लार्ज एलईडी कलर स्क्रीन, यहाँ पर लिखा हुआ है कलर डायनेमिक म्यूजिक लाइट लिखा हुआ है। इसके अलावा हैंडल ह्यूमनाइजेशन डिजाइन लेट यू ट्रेवल मोर कन्वीनियंट और मेटेलिक पेंट प्रोसेस। तो यहाँ पर मेटेलिक पेंट प्रोसेस है, यानी कि हमें खाली मेटल की फील दी जाएगी। होगा ये शायद अंदर से प्लास्टिक का ही होगा। तो इसके अलावा इसके ऊपर से हम यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि द पिक्चर ऑन दिस पैकेज और फॉर रेफरेंस ओनली। अच्छा, यहाँ पर बताया हुआ है कि जो पिक्चर्स वगैरह इसके पैकेज के ऊपर दी हुई हैं, ये सारा कुछ ये खाली रेफरेंस के लिए। असल प्रोडक्ट जो है वो बॉक्स से निकाल कर आप लोगों ने चेक कर लेनी है कि प्रोडक्ट में असल में आपको मिल क्या रहा है। तो यहाँ पर मैं बॉक्स को ओपन कर लेता हूँ। तो ये ऊपर ही हमें स्पीकर मिल जाता है। अच्छा, बाकी बॉक्स बिल्कुल खाली है। अच्छा, इस पैकेट को अगर हम खोलें तो यहाँ पर हमें एक केबल मिल जाती है, जो कि इसको चार्जिंग करने के लिए इसके यूज़ होगी। और साथ में काफ़ी लेंथ इसकी काफ़ी ज़्यादा छोटी लग रही है, तो ये आपको थोड़ा मसला हो सकता है कि आपको करीबी सॉकेट के एक्सटेंशन लगा के रखना पड़ेगा। इसके अलावा यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर मेटेलिक पेंट वाली बात ही सही है कि इसके अंदर जो है प्लास्टिक की बॉडी दी हुई है। इसके अलावा इसको ऑन कर लेते हैं। बाकी यहाँ पर हमें और कुछ भी नहीं। बैटरी जो है वो मेरे ख्याल से रिप्लेस भी खोल कर होगी, डायरेक्टली यहाँ से रिप्लेस भी नहीं हो सकती। इसको अब हम लोग ऑन कर लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं यूएसबी की जगह मेमोरी कार्ड की जगह है। इसके अलावा 5 वोल्ट सप्लाई दे सकते हैं। यहाँ पर आप माइक्रोफोन यहाँ पर बना हुआ है, माइक बना हुआ है, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमें माइक की पोर्ट मिल जाती है। इसके अलावा मॉडल जो है इसका वो QG-S1 है और काफ़ी ज़्यादा अच्छा यहाँ पर इसमें डिज़ाइन प्रोवाइड किया है। मजे की बात यह है कि ये जो है ब्लूटूथ वगैरह को भी सपोर्ट करता है, यानी इस ब्लूटूथ को भी सपोर्ट करेगा। नॉर्मली इस तरह के जो स्पीकर होते हैं उनमें ब्लूटूथ नहीं मिलती। ऑन कर लेते हैं इसको। ऑन करने के बाद ब्लूटूथ मोड। अच्छा जी, तो ये आंटी भी बोलती हैं इसमें। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि LED डिस्प्ले की जो यहाँ पर बात लिखी हुई थी वो इन्होंने शुक्र है ऊपर लिख दिया था, बता दिया था कि पैकेज जो है आप लोग उसको अंदर से चेक कर लें कि असल में आएगा। तो LED डिस्प्ले में नहीं दिया, खाली एक इंडिकेशन लाइट है यहाँ पर LED वाली, जो कि ऑन का टाइम को बता रही है कि ये ऑन है। तो मैं ज़रा इसको जल्दी से ब्लूटूथ पे चेक करने के लिए इसको सेटअप कर लेता हूँ और उसके बाद मैं आप लोगों को इसका ऑडियो टेस्ट दिखाता हूँ। अच्छा, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कनेक्टेड के बाद ही है स्पीकर जो कनेक्ट हो गया। मैं आपको कोई इसमें प्ले करके दिखा देता हूँ यार। अच्छा, shadow to my light, did you feel us? Another star, you fade away, afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive? Where are you now?
तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं साउंड वगैरह इसकी कैसी थी, काफ़ी ज़्यादा अच्छी साउंड थी। अब मैं इसका मुकम्मल टेस्ट वगैरह करूँगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि उसके ऊपर ये बने हुए हैं इसके यहाँ पर मोबाइल रखने के लिए, कि आप इसके ऊपर इस तरह मोबाइल भी रख सकते हैं। तो इसके अलावा यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अच्छी साउंड इसने प्रोवाइड किया है। मैं इसकी मुकम्मल बैटरी टेस्ट वगैरह करके सारा कुछ, इसमें मैं आपको साउंड वगैरह का टेस्ट करके बैटरी टाइमिंग चेक करके इसका मुकम्मल जो मैं इसका रिव्यू है वो वीडियो के एंड पे प्रोवाइड करता हूँ। दोस्तों टेस्टिंग के बाद मैं आप लोगों को बता दूं कि इसकी जो साउंड वगैरह है वो एक लिमिट तक अगर रखो, यानी कि अगर इसमें फॉर एग्जांपल 10 पॉइंट्स है तो आप 8 तक इसको रखें, तो वहां तक जो है साउंड इसकी काफी ज्यादा अच्छी रहती है, क्लियर साउंड रहती है। लेकिन जैसे ही आप 8 से 10 पर इसको लेके जाते हैं तो आवाज इसकी खराब होना शुरू हो जाती है, यानी ज्यादा से इतनी एम्पलीफाई कर देता है कि वो स्पीकर सही तरीके से आवाज को नहीं दे सकता और आवाज खराब होना शुरू हो जाती है। तो 8 तक जो है ये काफी ज्यादा अच्छी साउंड देता है, और 8 तक भी आपको काफी, जितनी इसकी जो साइज है उससे काफी ज्यादा अच्छी साउंड ये प्रोवाइड कर देता है। इसके अलावा एक चीज यहाँ पर ये कि इसके ऊपर जो पोर्ट दी गई है वो ऑक्स के साथ कनेक्ट नहीं होती, यानी आपने अगर कंप्यूटर वगैरह के साथ लगाना है वहां पर आप इसको कनेक्ट नहीं कर सकेंगे। इसमें आप जो है माइक को कनेक्ट कर सकते हैं सिर्फ और सिर्फ, इसीलिए वहां पर माइक का ऑप्शन था, तो ये ऑक्स वाला ऑप्शन यहाँ से हटा दिया गया है। ओवरऑल अगर देखा जाए तो ये काफी ज्यादा अच्छा स्पीकर है, और इसकी प्राइस की बात कर ली जाए तो ये 800 रुपीज में लोकल मार्केट में अवेलेबल है। तो दोस्तों अगर आपको आज की वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर नहीं किया तो शेयर कीजिए, और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं इसी तरह की टेक्नोलॉजी की नई वीडियोस लेकर आता रहता हूँ। और बेल आइकन को भी जरूर क्लिक कीजिए। कोई सवाल है, कोई सजेशन है तो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कीजिए। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह नई आने वाली वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज और पाकिस्तान जिंदाबाद।